जय हिंद मेरे ड्राइवर साथियों, जय जगन्नाथ। नमस्कार, प्रणाम हमारे महासंघ के सभी साथी, मेरे मध्य प्रदेश के सभी ड्राइवर साथी, ऑल स्टेट सभी ड्राइवर साथी, सबको मेरा नमस्कार प्रणाम। मेरे भाई, मेरे दोस्त, आज तक हम ड्राइवरों के साथ जो अत्याचार हो रहा है, जो सच्चाई के साथ अत्याचार हो रहा है, वो सच्चाई आप लोग नहीं तलाश रहे हो। सच्चाई तलाशी जाती है, अफवाहें फैल कर आ जाती हैं। कभी भी आप देखोगे सच्चाई को तलाशना पड़ेगा और अफवाहें अपने आप आ जाती हैं। मेरे दोस्त, मेरे साथी, आप सब अपने हक अधिकार के लिए समझिए। आपका हक अधिकार हर नेता मंत्री जैसे, हर प्रशासन जैसे हमारा भी हक अधिकार है, बनता है। हम भी अर्थव्यवस्था के रक्षक हैं। हम भी देश के भूखे प्यासे को चलाने वाले हैं, लेकिन हमारे को देखने वाला न कोई शासन, न कोई प्रशासन, न कोई नेता, न कोई मीडिया, न कोई, आज तक कोई नहीं आता है। दिन रात हम मेहनत करते हैं, लेकिन हमें कोई न समय का प्रावधान आज तक हुआ है, न हमारे लिए कभी सुरक्षा का प्रावधान हो रहा है। ये सब कब तक झेलते रहोगे मेरे भाई? कब तक अपने हक अधिकार के लिए तलाशते रहोगे? आप सब ट्रांसपोर्ट में चलते हो, ट्रांसपोर्ट वाले आपको कितना अत्याचार कर रहे हैं। झूठा इल्जाम लगा लगा कर आपको इतना दिनों दिन प्रताड़ित कर रहे हैं। उस बात को ध्यान में रखिए मेरे दोस्त, मेरे साथी, मेरे ड्राइवर भाई। अब वो समय नहीं रह गया है कि आप बिल्कुल प्रताड़ना में चलते रहो। प्रताड़ना में चलने वाला दिन नहीं रह गया है। सबके लिए मौलिक अधिकार मिला हुआ है, सबके लिए शासन का सुरक्षा मिला हुआ है। आप सब आवाज़ निकालोगे तब तो। ड्राइवर महासंघ में जुड़े हुए हैं हमारे सभी साथी, आप सब आवाज़ तो निकालेंगे तब तो हमारा आवाज़ कोई सुनेगा। आपके अंदर, हर किसी के जैसा आपके अंदर भी एक जुबान है, उस जुबान को आप निकालिए, अपने अंदर मत रखिए। हमारे आपके बीच में इतना अत्याचार हो रहा है कि आप सब उस अत्याचार को दबा के रखे हो। उस अत्याचार को दबा कर क्या करोगे? हमारी आने वाली पीढ़ी उस अत्याचार में कैसे चल पाएगी, बताइए। अगर आज हम सब अपने हक अधिकार को, अपने अत्याचार जो हो रहे हैं उसको नहीं समझ पाएंगे तो कब समझेंगे? हर किसी के जैसे हम लोग भी एक भारतीय नागरिक हैं। हम लोग भी देश के लिए कुर्बानी कर रहे हैं। रोड में चलते चलते दिन रात हम लोग भी बिखर जा रहे हैं, लेकिन हमारे लिए कोई आज तक साथ देने के लिए नहीं आ रहा है, देखने के लिए नहीं आ रहा है। शासन प्रशासन, नेता मंत्री, एक छोटे से लेकर बड़े चैनल चले जाते हैं। सबको देश में जितना फिल्म इंडस्ट्री है और छोटे छोटे नेताओं के पीछे लग जाते हैं, लेकिन हमारे देश के अंदर डेली न कुछ तो 1000 से ऊपर एक्सीडेंट होते हैं, जो कि हमारे ड्राइवर साथी की हो रहे हैं। 24 घंटे गाड़ी चलाकर चलते हैं, नींद में कहीं कुछ हो गया, उसको दिखाने वाला कोई चैनल, न कोई मीडिया नहीं रह गया है। इतना अत्याचार कब तक हम लोग सहेंगे? मेरे ड्राइवर भाइयों, ध्यान दीजिए, एक हकीकत के लिए ध्यान दीजिए। आप सब उस हकीकत को दिखाने के लिए क्यों अपने आप को छुपा रहे हैं? कब तक छुपा के चलोगे? सच्चाई दिखाइए। हम सब के लिए कोई आज सोचने वाला नहीं रह गया है। अगर हम आप अपनी सुरक्षा नहीं सोच सके तो हमारे लिए कोई नहीं रह गया है। आप अपना मौलिक अधिकार समझिए, हमें भी 6 मौलिक अधिकार प्राप्त है। मेरे ड्राइवर साथी, इस बात को सब ध्यान दीजिए। छोटे मोटे वीडियो देखते रहते हो और उस वीडियो को शेयर करते रहते हो, लेकिन जो अपने ड्राइवर के लिए, हक अधिकार के लिए 2 बात बोल रहा है, उस वीडियो को आप शेयर नहीं करोगे, न उस वीडियो को देखोगे।
जय हिंद, जय जगन्नाथ।